हड्डियों में दर्द हो या कट कट की आवाज़ आती हो तो आहार में इन चीज़ों को शामिल करें, ज़रूर राहत मिलेगी। नमस्कार, दादी योगा चैनल में आपका स्वागत है। देखिए, हड्डियों की सेहत पर ही हमारे शरीर की सेहत निर्भर है, क्योंकि हड्डियां मजबूत होंगी तभी हम अपने सब काम सही ढंग से कर पाएंगे। और इसलिए अपने आहार में इन चीज़ों को ज़रूर शामिल करें। एक नंबर में बोलूँगी मेथी दाना। रात में मेथी दाना 1 चम्मच भिगोएं, सुबह उसे चबा के खा लें और पानी को भी पी लें। दूसरे नंबर पे मैं बोलूँगी गुड़ और चना, भुना हुआ चना और गुड़, इसे मिलाकर खाएं, क्योंकि चने के अंदर तो बहुत मात्रा में कैल्शियम, आयरन, प्रोटीन और विटामिन है, और गुड़ के अंदर के भी कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम, पोटेशियम, आयरन, जिंक और फॉलिक एसिड और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स है। तो इन चीज़ों का जो कॉम्बिनेशन है वो हड्डियों की सेहत के साथ साथ पूरे शरीर की सेहत के लिए अच्छा है और वजन भी कम करता है, तो खाने में स्वादिष्ट भी है। इसके अलावा दूध, दही, पनीर को थोड़ी मात्रा में ज़रूर लें, क्योंकि इनके अंदर भी भरपूर कैल्शियम है। और हरी सब्जियां जिसमें ब्रोकली, गोभी, भिंडी, पालक, ये कैल्शियम के भंडार है, पावर हाउस है, और इनके अंदर विटामिन के भी है जो हड्डियों की सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा बादाम और कद्दू के बीज, बादाम भिगो के खाएं, कद्दू के बीज भी भिगो के खाएं। सुबह ज़रूर 6-7 बादाम खा ही लेना चाहिए, क्योंकि इनके अंदर बहुत अधिक प्रोटीन के साथ साथ कैल्शियम बहुत है। साबूदाना, बाजरा, रागी, इनके अंदर भी पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम है, तो इनको अपने आहार में शामिल करें। तो क्योंकि कैल्शियम न केवल हड्डियों की सेहत के लिए जरूरी है, वरन शरीर की हर एक कोशिका, नस, रक्त, मांसपेशी और यहाँ तक कि दिल की सेहत के लिए भी जरूरी है। तो इन चीज़ों को अपने आहार में शामिल करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। नमस्कार, मेरे चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें।